एक दिन टाइगरू जंगल में घूम रहा था। रास्ते में उसे तोता मिंटू मिला। मिंटू ने कहा, जंगल में एक चमकदार गुफा है। टाइगरू बहुत उत्साहित हो गया। दोनों उस गुफा की ओर चल पड़े। रास्ते में उन्होंने एक टूटा लकड़ी का पुल पार किया। फिर वे एक बड़े पेड़ पर चढ़े। ऊपर से उन्हें चमकती हुई गुफा दिखी। दोनों खुशी से चिल्लाए, लेकिन तभी ऊपर से एक सूखी टहनी गिर गई। वे दोनों जल्दी से भागकर सुरक्षित जगह पर पहुँचे। टाइगरू ने सीखा, एडवेंचर मजेदार है पर सावधानी जरूरी है।